हेलो क्लास क्लास इन क्लास 11th वी वर डूइंग परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द टॉपिक परमुटेशन एंड सो फार वी हैव डन क्वेश्चन फ्रॉम एफपीसी फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग एंड टुडे वी विल स्टार्ट द टॉपिक परमुटेशन. ओके सो नाउ हियर द मेन परमुटेशन टॉपिक इज गोइंग टू स्टार्ट हियर इन विच वी विल सी वन फॉर्मूला. And firstly, before to start that formula, we have to aware from some few important points. And the point is first, that's actually there is a one word, there is a one operator which is called factorial. ठीक है. तो firstly we will study what is factorial. Factorial class meaning is that, for example, if you have two factorial, we can represent as two. And sign of exclamation, or just you draw the two and this sign you draw here. Both are called two factorial, right? So what is the meaning? How do I evaluate two factorial? Meaning is that we have to multiply the number from two in the reverse up to one. Meaning is that the two value of two factorial is 2 into 1. Answer is 2. Okay. For example, 3 factorial. Answer is 3 into 2 into 1. It is 6. For example, 4 factorial, so it is 3 into 4 into 3 to 1. 4, 3, 2, 1. So it will be 6 4s are 24. Okay. And I suggest you learn factorial at least up to 5. Okay. So this is 2 of 2 factorial is 2, 3 factorial is 6, 4 factorial is 24, 5 factorial is 120. 5 into 4 into 3, 2, 1. So it is 24 into 5, it is 120. Right. So, class, we have observed here one thing. We can write 5 factorial as it is 5 into 4 into 3 into 2, right? So, in the place of this number, we can write it here and that is equal to 4 factorial. So it will be 5 into 4 factorial, that is equal to 5 factorial. Okay? So if you take out one number outside, then one less will be remain inside the factorial. Okay, so it is 5 factorial, we can write it as 5 aap bahar layenge aur andar rahega 4. For example, aap lete hain 6 factorial, it will be equal to 5 into 4. Okay, sorry, 6 into 5. 6 into 5 factorial. अगर आप फिर से 5 लेकर आते हैं तो अंदर 4 रहेगा. अगर आप 4 लेकर आते हैं बाहर देन अंदर एंटायर फैक्टर देयर इज अ 3 विल रिमेन देयर राइट एंड सो ऑन एंड फिर एंड देन अगेन 3 देन 2 देन 1 तो इट विल बी सॉल्व अप टू 1. ओके क्लास इट इज फैक्टोरियल. सो द फैक्टोरियल ऑफ 1 दैट इज इक्वल टू 1. ओके सो इफ factorial 1 is equal to 1, so if we take 0 factorial, if for example as in this process for that number, if you take out from the factorial, so the one number less will be there inside the factorial. So if you take out 1 from this factorial, so remaining will be 0, right? And that is equal to 1. So 0 factorial is equal to 1 upon 1, it is 1. So 0 factorial is 1. So factorial 0 is 1, this thing you have to learn. Actually, this is the one inducer way. It means whatever is happening for other number in a same process, I have done this one. Means 0 factorial is 1. Okay. So you don't be confused that how the 0 factorial is 1. So it is actually find out by this way. If you take out the number from factorial, so one number less will be inside. Okay, so before 1 the number is 0, so 0 will be remain in factorial, 1 will be outside. Okay, and 1 will go transfer to the right side, so 1 upon 1 is 1, so 0 factorial is 1. Okay, so some other example also we can try it. So class, this point you learn it, just keep it in mind. 0 factorial is 1, and after this class you take n factorial. So if n is being inside, being outside, is going coming outside from factorial, so inside will be n minus 1. If you put n minus 1 outside, then inside will be n minus 2. If you put n minus 2 outside, so remaining will be inside will be n minus 3, and so on. Okay?
तो जो आप नंबर्स देखेंगे तो आप जो वो नंबर लेस होगा दैट विल बी रिमेन इन इनसाइड द फैक्टोरियल और वो सेम नंबर आपके फैक्टोरियल के बाहर आ जाएगा। ठीक क्लास, प्लस आपको ये लर्न करना है ये प्रोसेस, आपको इवेल्युएट कैसे आप करेंगे, इट इज ऑल्सो यू हैव टू लर्न इट। ओके, 6 factorial is 6 into 5 factorial, the value of 5 factorial is 120, so 6 into 120 is means it will be 6 into 120 and 720, it is the value of 6 factorial, okay class, so this is factorial, alright. First, we will do some question based on factorial and after this we will start the question of permutation. Now class, the topic is permutation. Firstly, I am explaining you. After this, I will start the question based on factorial. Okay. So, there is one formula for permutation. And the formula is NPR. P stands for permutation. N stands for total number of objects. Okay. Different objects. And R objects taken at a time. ठीक है, दिस मीनिंग ऑल्सो आई विल एक्सप्लेन यू विद वन एग्जांपल। सो वैल्यू ऑफ दिस फॉर्मूला इज एन फैक्टोरियल अपॉन एन माइनस आर फैक्टोरियल। फॉर एग्जांपल, वन क्वेश्चन आई हैव सॉल्व यू इन द फर्स्ट वीडियो, जस्ट बिफोर टू बिफोर वीडियो द पार्ट वन वीडियो ऑफ परमुटेशन कॉम्बिनेशन, एंड द क्वेश्चन वॉज फॉर एग्जाम्पल इफ वी हैव टेकन वी टुक द वन वर्ड सन, ओके, एंड वी टेकन एनी टू लेटर एट अ टाइम and we made some arrangement, so there was total 6 arrangement were made there, okay. For example, if you take sun and if you take 2 letter at a time, so the arrangement will be, plus it is the arrangement means permutation, okay. So arrangements are SU is one arrangement and US is another arrangement, okay, and UN, NU, SN and NS, okay. Total how many is coming? Total 6 arrangements are there if we're taking 2 letter at a time from the 3 letter SUN. Okay. If you find out this question from this way, so how means we will check whether the answer coming right or wrong and so on. So just let's see what the answer will become. So this will be total 3 letter are there, so N will be 3. And we are taking here 2 at a time, so R is 2. Okay, now put this value in the formula, it is 3 factorial upon 3 minus 2 factorial. So it is 3 factorial and 3 minus 1 is 1 factorial. Okay, now open it. 3 factorial means 3 into 2 into 1 upon 1, 1 factorial means 1. Okay, answer is coming 6. Answer coming same. Clear? As in this way, class, we can do all this question. Alright? So, for example, if you have first ten English alphabets, first 10 English alphabets, one another point is, if you're taking first 10 English alphabet, and if I take, you take any 4, you take any 5 from 10, and you make a code of 5, you make a code of 5 letter, right, taken from this first 10 English alphabet. So how can we do it? So here the total is 10 and the R is 5, means we have to take R at a time, humko 5 lena hai ek one time mein, a total we have 10. So this formula is 10 P 5, okay, 10 factorial upon 10 minus 5 factorial, okay class. So the answer to this question is, JC here class, it is 10 factorial upon 5 factorial. Alright. This time we can write as, hum 10 ko open karenge, means hum factorial open 10 into 9, 8, 7, 6 and 5 factorial. Theek hai na? I do not open 5 up to 1. Only I just leave it up to 6. I open up to 6 and I write 5 factorial. And in the note there is a 5 and 5 has cancelled out. So multiplication of 10, 9, 8, 7, 6. This will be your required value. Means just only there is a need to multiply.
9 into 8 into 7 into 6 into 10, and whatever the answer will be, it is the required value. Okay, and if you find this question, if you do this question from FPC, Principal Fundamental Accounting, so class answer will be same. If I say you take 5 and repetition is not allowed, repetition allowed nahi hai, okay. तो अगर रिपीटेशन अलाउड नहीं है और अगर आप मीनिंग इज दैट इस क्वेश्चन को करना है तो आप कैसे करेंगे, जैसे मैंने आपको वे आपको लेंड होगा 10 9 8 7 एंड 6, ठीक है। तो क्या देखिए एफपीसी वही वैल्यू आ रही है और फॉर्मूले से भी वही वैल्यू आ रही है, क्लास क्लियर। अच्छा अब यहां पर एक और क्लॉज है, क्लॉज ये क्लास कि अगर क्वेश्चन आ रहा है आपका, फॉर एग्जाम्पल हम लोग अगर हम आपसे कह रहे हैं कि इसमें रिपीटेशन अलाउड है, इस क्वेश्चन में क्या थोड़ा सा मैं क्लियर कर लेता हूँ उसकी, और इसके बाद मैं आपको फिर से कुछ मैं आपको फॉर्मूले से और जो कॉन्सेप्ट है मैं दोनों से कंपेयर कराना चाहता हूँ, एंड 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 आई हैव टू एंड टेल यू इज दैट बोथ थिंग्स आर सेम, ठीक है। देखिए मैंने क्या बोला, इंग्लिश फर्स्ट 10 इंग्लिश अल्फाबेट्स, ठीक है, इंग्लिश अल्फाबेट्स एंड टेक इन एंड वी हैव टू मेक code of any 5 letter English alphabets. आपको क्लास 10 में से 5 लेना है, ठीक है, एंड रिपीटेशन इज नॉट अलाउड, रिपीटेशन इज नॉट अलाउड। तो आप क्या करेंगे, मैंने कहा इसको आप यूज करो NPR से, NPR it is n factorial and n minus r factorial, so it is 10 p 5, okay, 10 factorial upon 5 factorial, so answer will be just I have solved earlier 10 into 9 8 7 and 6, clear। अच्छा क्लास अगर मैं आपसे बोल रहा हूँ इसको आप करो FEC से, principal fundamental of counting से, तो मैंने कहा 5 blocks हैं, ठीक है, तो यहां पर 10 आ जाएगा, यहां पर 9 आएगा, यहां पर 8 आएगा, यहां पर 7 आएगा, यहां पर 6 आएगा, इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों का वैल्यू सेम आ रहा है, राइट। अच्छा इफ आई से यू रिपीटेशन इज अलाउड, अगर रिपीटेशन आपका अलाउड है, इज अलाउड, तो आप क्या करेंगे, अगर रिपीटेशन अलाउड है तो आप क्या करेंगे 10 इंटू 10 इंटू 10 इंटू 10 इंटू 10, ठीक है, तो क्लास ये आपका आ जाएगा, मीन्स 1 लाख आ जाएगा, मीन्स 1 lakh arrangements will be formed if repetition is allowed, okay? अब क्लास क्या है? इसका कोई अब हम चेक करें कैसे कोई फॉर्मूला भी, जैसे मैंने इस फॉर्मूले को यूज किया जब repetition allowed नहीं था, अब अगर हम कोई ऐसा फॉर्मूला फाइंड करें जब repetition allowed हो, और इज देयर एनी फॉर्मूला इन विच द repetition इज अलाउड एंड वी कैन अप्लाई दैट फॉर्मूला, सो द फॉर्मूला इज n टू द पावर r, n टू द पावर r, n means 10, तो आपको 10 आ गया यहाँ पर, अब मैं फॉर्मूले को अप्लाई कर रहा हूँ, r आप कितना ले रहे हैं, यू टेक 5 एट अ टाइम ना, यहाँ पर 5 आ गया, देखिए आंसर कमिंग सेम और नॉट, आंसर ऑल्सो कमिंग 1 lakh, क्लास क्लियर। तो क्लास अगर आपको फॉर्मूले से करना है, रिपीटेशन अलाउड है, आप उसको अगेन अगेन ले सकते हैं, ठीक है। और क्लास देखिए अगर आप ये फॉर्मूला अंडरस्टैंड कर पाएंगे आपको परमिटेशन आ जाएगा, देन यू कैन अंडरस्टैंड द क्वेश्चन, आप क्वेश्चन रीड करेंगे जस्ट आपके माइंड क्लिक करेगा कि आप कौन सा फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है, क्लियर। तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, आप जस्ट फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे एंड यू विल गेट अ वैल्यू, ठीक है ना, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो एन टू द पावर आर व्हेन रिपीटेशन इज अलाउड, व्हेन रिपीटेशन इज नॉट अलाउड, और टोटल में से आप कुछ एलिमेंट्स लेना है तो आपने इस तरह से कर लिया, क्लास क्लियर। अच्छा अब इसके बाद क्लास कुछ चीज और सुन लीजिए, मैं एनपीआर के बारे में आपको अंडरस्टैंड करना चाहता हूँ। The things are, for example, actually ये चीज हाँ थोड़ा सा मैं NPR के बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, मैंने आपको NPR एक्सप्लेन किया, एंड आफ्टर दिस क्लास अगर आप ऐसा कर रहे हैं, देखिए NPR का जो फॉर्मूला है इट इज n फैक्टोरियल अपॉन n माइनस r फैक्टोरियल, ठीक है। अब मैं यहाँ फाइंड करूंगा NPN, आप टोटल में से टोटल को ले रहे हैं, इससे मैंने कहा कि सन है, आप लीजिए 3 एट अ टाइम, थ्री टाइम देना आपको एसयून के बनाना है अरेंजमेंट्स, ठीक है। तो आप लेंगे 3p3, 3 को 3 एक साथ आपको 3 लेना है, एक टाइम में आपको टोटल 3 ही एलिमेंट लेना है, जितने भी एलिमेंट सब लेना है, तो आपका एनपीएन आ जाएगा। अब इसको एनपीएन फाइंड करें तो ये आपका एन आ गया, ये आपका एन आ गया, यहाँ पर आर की वैल्यू भी एन है, तो इट इज एन फैक्टोरियल, 0 फैक्टोरियल इज 1, सो दैट इज इक्वल टू 1 फैक्टोरियल, सिंस
जीरो फैक्टोरियल इज वन, मैंने आपको जस्ट बिफोर मैंने आपको एक्सप्लेन किया हाउ द जीरो फैक्टोरियल इज वन, आई एक्सप्लेन जस्ट अर्लियर, राइट। अच्छा अब आप ले रहे हैं एक एनपी वन, आप अगर वन ले रहे हैं, समझ लीजिए मैंने कहा सन में से आप खाली एस लीजिए, तो एक एस बनेगा, एक यू बनेगा, एन बनेगा, हाउ मेनी अरेंजमेंट, थ्री। मैंने कहा एक एस लीजिए आप, एक यू लीजिए, एक एन, हाउ मेनी अरेंजमेंट, थ्री। तो देखते हैं यहाँ पर वैल्यू क्या आ रही है। देखिए यहाँ पर एन थ्री है, तो यहाँ पर अरेंजमेंट आपको थ्री फॉर्म डोर है, क्लियर। तो आंसर आपको थ्री आ गया। यहाँ पर आप देखिए आपने एन प्लेस करेंगे, यहां पर आप प्लेस करेंगे एन माइनस वन एन फ्रैक्शन। अब क्या करेंगे आप देखिए, अब यहां पर एन है, यहां पर एन माइनस वन है, तो हमको एन में एन फैक्टोरियल में मिल सकता है एन माइनस वन। कैसे मिल सकता है? अगर आप एन को बाहर लाएंगे तो अंदर बच जाएगा एन माइनस वन फैक्टोरियल अपॉन एन माइनस वन फैक्टोरियल, फैक्टोरियल फैक्टोरियल कैंसिल आउट, आंसर इज एन। देखिए क्लास प्रैक्टिकली देखिए, थ्योरिटिकल देखिए, इट इज प्रैक्टिकल, इट इज थ्योरिटिकल, दिस इज थ्योरी, इट इज प्रैक्टिकल, ठीक है। हाँ, फॉर एग्जाम्पल द टर्म राम से अगर आपको एक लेटर लेना है एक बार, तो आप लेंगे आर, फिर आप लेंगे ए, देन आप लेंगे हाउ मेनी अरेंजमेंट, थ्री। फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव द वर्ड एनीबडी मे टेक, इफ आई टेक हैव, ठीक है, मैंने कहा आपको वन लेटर से बनाना है अरेंजमेंट, तो कितने बनेंगे? फोर है, फोर बनेंगे, फोर बी वन। प्लस आपको लर्न करना है कि एनपीएन इज इक्वल टू एन फैक्टोरियल, आपको लर्न करना है क्लास, जो मेरा एम है एक्चुअली, दिस पॉइंट यू हैव टू लर्न इट, एनपीएन इज एन, दिस टू थिंग्स यू हैव यू जस्ट लर्न, राइट, ओके। प्लस अगर मैं बोल रहा हूं एनपी जीरो, आपको एन फैक्टोरियल दिया और आप कुछ नहीं लेना है, तो क्या फॉर्म होगा क्लास, चेक करते हैं। यहां पर एन आ गया, ठीक है, और यहां पर आपका आ गया एन माइनस जीरो, तो कितना आर जीरो है ना, आर प्लस जीरो रखा आपने, n factorial upon n minus zero, that is n factorial, cancel, answer is one. How the answer coming one? देखिए अब आपने आपने सन लिया, सन में से अगर आप कोई भी अरेंजमेंट आप जीरो या टाइम ले रहे हैं, तो कम से कम एक अरेंजमेंट तो फॉर्म हो रहा है ना, इट सेल्फ वर्ड तो फॉर्म हो रहा है ना, that will be one. तो np0 is one. तो क्लास आपको ये थ्री वैल्यूज लर्न कर लेना है, या आपको हेल्प करेंगे आपकी कैलकुलेशन में, क्लास क्लियर, ठीक है। क्लास ये हमारा थोड़ा सा परमुटेशन का एक्सप्लेनेशन था, देन मैंने आपको बताया व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फैक्टोरियल, मैंने फैक्टोरियल स्टडी किया। क्लास इसके बाद अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे फैक्टोरियल पर बेस्ड, राइट। क्लास हियर आई हैव टेकन सम सिंपल क्वेश्चंस ऑफ बेस्ड ऑन फैक्टोरियल एंड एनपीआर, एंड यूजुअली मेनली वी हैव टू प्रैक्टिस हियर हाउ टू यूज फैक्टोरियल in all these questions to find out the answer. That the first is evaluate 4 factorial. So what will be the solution? As you know it, just I explained earlier, 4 factorial means 4 into 3, 2, 1 means answer is 24. This is the answer. Okay, class. And next is second 4 factorial minus 3 factorial. Okay. So 4 factorial is 24, 3 factorial is 6, answer is 18, clear? And question number 2 is 3 factorial plus 4 factorial is equal to 7 factorial, just check it out. So class 3 factorial ki value kitna aa rahi hai, 3 factorial is 3 factorial is 18, is 6, and 4 factorial is 24, so LHS will be 3 factorial plus 4 factorial, answer is 30, and RHS is 7 factorial, means 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, 120, 126 are 720, 720 into 7 class, it is unequal, ठीक है, clear हो रहा simple value, 0, 14, 1, 50, 50, 40, right? So the answer is no. Okay. तो ये क्लास क्लियर हो रहा है कि इसके इक्वल नहीं होता है. Next the class आप question number 3. Compute 8 factorial upon 6 into 2 factorial. So class देखिए यहाँ पर 8 है, यहाँ पर 6 है, यहाँ पर 2 है. तो आप क्या करेंगे? आप 8 को सॉल्व करेंगे. तो 8 आपका आएगा 8 into 7 into 6 factorial. मैं इसको यहाँ पर स्टॉप कर दूँ. मैं आगे उसको आगे ओपन नहीं करूंगा. क्योंकि यहाँ पर 6 मिल गया ना मुझे. 6 6 यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा. 2 फैक्टोरियल मीन्स 2 इंटू 1, ठीक है. तो 8 इंटू 7 अपॉन 2 इट इज 4, एंड 4 इंटू 7 28 इज द आंसर. क्लियर क्लास? अंडरस्टैंड?
Now class, see the next problem number 4.